How are you? I am fine. You? You always fine na? Okay. Today we are going to learn of subject है English. Topic है sound of letters. B. इसके पहले मैंने साउंड ऑफ लेटर्स में सबसे पहला अल्फाबेट्स कौन सा आता है? ये आता है. तो मैंने क्या पढ़ा था इसके पहले? साउंड ऑफ लेटर्स ए. पिछली बार पढ़ा था. अभी क्या पढ़ेंगे हम? साउंड ऑफ लेटर्स बी. आज क्या पढ़ेंगे हम? साउंड ऑफ लेटर्स बी. देखो ये क्या है? बी है ना. ये आपके पहचान का है बी. तो ये है कैपिटल बी. ये बड़ा है ना तो इसको बोलते हैं कैपिटल बी. और ये क्या है? स्मॉल है तो इसको बोलते हैं स्मॉल बी. ये है कैपिटल बी, ये है स्मॉल बी. अभी देखो मैंने यहाँ पे कुछ पिक्चर निकाले हैं. ये भी पिक्चर निकाला, ये भी पिक्चर निकाला, ये भी पिक्चर निकाला, ये भी पिक्चर निकाला. अभी इस पिक्चर के नाम क्या है, उसका फर्स्ट लेटर क्या है, आज हम वो देखेंगे. तो ये है कैपिटल बी, ये है स्मॉल बी. इतना तो पता है ना आपको. चलो अभी क्या करेंगे, हम पिक्चर देखेंगे. बताओ ये कौन सा पिक्चर है? आपको खेलने की चीज है ये, पता है ना आपको. इससे आप खेलते हो ना. हाँ तो ये क्या है? बैट. क्या है ये? बैट. बैट का स्पेलिंग पता है क्या आपको? बैट का स्पेलिंग है बी ए टी. बी ए टी क्या होता है? बैट. बी ए टी बैट. अभी देखो बैट का फर्स्ट लेटर क्या है? ये देखो बैट का फर्स्ट लेटर क्या है? बी. देखो यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे भी बी है. स्मॉल बी, स्मॉल बी है ना. ये है बी. तो ये स्पेलिंग क्या है? बी ए टी. बी ए टी बैट. ये है बैट. बी. ये देखो क्या दिख रहा है? ये यहाँ पे एक फ्लावर है. देन फ्लावर के बाद ये क्या है? क्या है ये? ये है बटरफ्लाई. क्या है ये? बटरफ्लाई. पता है ना. आप जिसको फूलपाखुड़ बोलते हैं ना उसको बोलते हैं इंग्लिश में बटरफ्लाई. ये देखो दिख रहा है यहाँ फ्लावर है और फ्लावर पे क्या है? बटरफ्लाई है ना. अभी बटरफ्लाई का स्पेलिंग देखो. बी यू टी टी ई आर एफ एल वाई. बटरफ्लाई का स्पेलिंग है बी यू टी टी ई आर एफ एल वाई. बटरफ्लाई. अब ये देखो बटरफ्लाई का फर्स्ट लेटर कौन सा है वो देखेंगे. देखो यहाँ पे इतना बड़ा मैंने बटरफ्लाई का स्पेलिंग लिखा है ना. अभी इसमें से फर्स्ट लेटर कौन सा है बताओ? फर्स्ट यानी पहले नंबर का. देखो पहले नंबर पे क्या आता है? क्या है? देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा है. हाँ ये क्या है? बी है ना. स्मॉल बी है ना. तो ये है स्मॉल बी. इसको भी हम क्या करेंगे? अंडरलाइन करके लिखेंगे ताकि आपको समझ में आया कि हम साउंड ऑफ लेटर्स कौन सा पढ़ रहे हैं? बी. तो ये क्या है? बी है. बी यू डबल टी ई आर एफ एल वाई. बटरफ्लाई. ये है बटरफ्लाई. पिक्चर भी बटरफ्लाई का और स्पेलिंग भी बटरफ्लाई. ओके देखो ये देखो ये भी आपकी खेलने की चीज है ना. ये आपके खेलने की चीज है. पता है? ये पता है तो ये भी पता होगा है ना. ये है बैट तो ये होगा बॉल. क्या है? ये बैट है और ये है बॉल. इसके बिना तो आपका होता ही नहीं है ना. तो ये है बॉल. बॉल का स्पेलिंग है बी ए डबल एल बॉल. बी ए एल एल. ये है बी ए एल एल या इसको हम डबल एल बोल सकते हैं. बी ए डबल एल बॉल. क्या है ये? बी ए डबल एल बॉल. अभी देखो इसका फर्स्ट लेटर देखो कौन सा आया. तो देखो ये है फर्स्ट है ना. जो सबसे पहले आया ये है फर्स्ट. फर्स्ट में क्या है यहाँ पे? बी है ना. हाँ तो इसको भी हम अंडरलाइन करके रख सकते हैं. ओके बी से क्या आता है? बॉल. बी से बैट. बी से बटरफ्लाई है ना.
तो ये है बी, BALL बॉल। साउंड ऑफ लेटर्स हम बॉल ही बी ही पढ़ रहे हैं ना, तो ये है बॉल। देन क्या है ये, क्या है, एक लड़का दिख रहा है मुझे और ये क्या है, टोपी पहना हुआ है ना, तो ये क्या है, लड़के को इंग्लिश में क्या बोलते हैं पता है क्या, लड़के को इंग्लिश में बोलते हैं बॉय। क्या बोलते हैं, बॉय। बॉय का स्पेलिंग क्या है, BOY, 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 बॉय। क्या है, बॉय। बॉय यानी लड़का। देखो BOY, बॉय हो गया। अभी बॉय का फर्स्ट लेटर क्या है बताओ, क्या है फर्स्ट लेटर, हाँ बॉय का फर्स्ट लेटर है B। दिखा B, वो तो पहले दिखेगा क्योंकि यहाँ पे भी B है, सभी इसमें B है तो ये भी B है ना, तो ये है बॉय का फर्स्ट लेटर B, है ना। इसको हमने अंडरलाइन करके रखा है। ओके, दे B से बैट, B से क्या होता है, बैट, BAT, बैट। B से बटरफ्लाई, B से क्या होता है, बटरफ्लाई, BUTTERFLY, बटरफ्लाई। B से क्या होता है, बटरफ्लाई। देन B से क्या होता है, बॉल, B से क्या होता है, बॉल, BALL, बॉल। B से बॉल भी होता है। देन B से क्या होता है, BOY, बॉय। B से क्या होता है, BOY, बॉय। B से बैट, B से बटरफ्लाई, B से बॉल, B से बॉल, B से बॉय। हो गया। ये हमने B से स्टार्ट होने वाले कुछ नाम पढ़े हैं, पिक्चर भी देखे हैं, नाम भी पढ़े हैं, स्पेलिंग देखे है ना आपने। हाँ, तो अभी क्या बोला है, आपका जो बुक है ना, टर्म बुक, तो कल हमने ने क्या, साउंड ऑफ लेटर्स A पढ़ा था ना, पेज नंबर 5 पे। देन आज क्या करेंगे, साउंड ऑफ लेटर में कौन सा है, B लेटर, यानी सेकंड लेटर्स B लेटर, तो ये हमने अभी पढ़ा। देन अभी ये पढ़ेंगे, पेज नंबर 6 निकालना, पेंसिल भी निकालना, इरेजर, एंड देन क्या रखना, क्रेयॉन। साथ में क्या रखना है आपको, क्रेयॉन्स भी रखना है। तो पेज नंबर 6 निकालो और देखो, मैच B with the picture and trace B with a crayon। ये क्या है, क्वेश्चन है। बोलो सबसे पहले देखो क्या बोला है, मैच B with the picture। क्या करना है, मैच B with the picture। यहाँ पे क्या बोला है, B से स्टार्ट होने वाला वर्ड्स वो आपको यहाँ पे ढूंढना है और उसको मैच करना है। मैच करना यानी क्या होता है, मैच करना यानी जोड़ियां लगाना। वो तो आपको बहुत पसंद है, जोड़ियां लगाना तो आपको फेवरेट है ना। हाँ, तो इसको क्या करना है, पहले जिस वर्ड स्टार्टिंग B से होता है वो आपको वर्ड्स ढूंढना है, देन उसके बाद क्या करना है, जोड़ियां लगानी है। देखो मैच B विद द पिक्चर। अभी पहले पिक्चर देखेंगे, फिर उसके बाद स्पेलिंग भी आपको दिखाई देगा। ये देखो, ये क्या है, कुछ दिख रहा है डम जैसा बजाने का। हाँ देखो, इसका स्पेलिंग है DRUM, DRUM, ड्रम। क्या होता है ये, DRUM, ये है ड्रम। इसका लेटर कौन सा है फर्स्ट, देखो ये फर्स्ट लेटर कौन सा है रे, D है, D है। इसकी जरूरत है क्या, नहीं है, हमें D नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, B चाहिए। यहाँ पे बोला है, क्या बोला है, B, मैच B, और यहाँ पे भी हमें क्या पढ़ रहे हैं, B पढ़ रहे हैं, तो हमें किसके स्टार्टिंग चाहिए, B से स्टार्ट चाहिए। लेकिन यहाँ पे DRUM, ड्रम, हमें काम का नहीं है। देन इधर देखो, क्या है इधर, ये दिख रहे, क्या है रे, मंदिर में जाते हो ना आप, टेम्पल में, वहां पे बजाते हो ना, तो ये क्या है, बेल, BELL, बेल। स्पेलिंग लिखा है ना यहाँ पे, हाँ BELL, बेल। क्या होता है, BELL, बेल। अभी B का देखो, B से क्या होता है, बेल होता है ना, तो ये देखो आई यहाँ पे B। हमें क्या करना है, मैच B करना है, मैच किससे करना है, B को करना है। तो D से हम करेंगे नहीं, ये तो इसको करना ही नहीं है क्योंकि इसका स्टार्टिंग अल्फाबेट्स है D। लेकिन यहाँ पे क्या है, B है, हमें स्टार्टिंग अल्फाबेट्स B चाहिए ना, तो हमें B ही को करना है ना। तो हम क्या करेंगे, इस B को क्या करेंगे,
इस बी को मैच करेंगे, दोनों को क्या करेंगे हम मैच करेंगे। देखो डी तो चाहिए ही नहीं, बचा ये, तो इसको हम क्या करेंगे बी से मैच करेंगे। ये देखो इस बी को ये इधर लगाया, बी ई डबल एल बेल की जोड़ी हमने बी को लगाई है, कैपिटल बी एंड स्मॉल बी। ये देखो हमने क्या करें बी ई डबल एल की जोड़ी यहाँ पे मैच की है, मतलब जोड़ियां लगाई है। हो गया इतना। अभी देखो एंड ट्रेस बी विथ ए क्रेयॉन्स। अभी क्या करना है हमें ट्रेस करना है, किसको करना है बी को करना है, मतलब ये जो बीच में बी दिख रहा है ना, इसको क्या करना है हमें ट्रेस करना है विथ ए क्रेयॉन्स। किससे ट्रेस करना है हमें क्रेयॉन से। किससे ट्रेस करना है क्रेयॉन से। अभी आपके पास मैंने बोला था ना क्रेयॉन्स ला के रखो, क्रेयॉन्स है ना आपके पास, तो आप अपने क्रेयॉन्स लो हाथ में, कुछ भी आपका फेवरेट जो भी कलर होगा उससे। देन मेरे पास क्या है येलो कलर का चौक है, तो मैं क्या करूँ चौक से कलर करूंगी, आपको क्रेयॉन से कलर करना है। चलो आपको पेंटिंग करना भी, ड्राइंग करना भी अच्छा लगता है, पेंट करना भी अच्छा लगता है, तो ड्राइंग तो कर नहीं सकते आप छोटे हो, तो अभी हम क्या करेंगे ट्रेस करेंगे यानी ड्रॉ करेंगे। देखो बी है, पहले से निकालना है, सिर्फ आपको उसको कलर करना है, तो अपने क्रेयॉन्स लीजिए और यहाँ पे क्या करिए कलर कीजिए। देखो ये इधर से ऐसे ट्रेस किया मैंने, इधर से इसको क्या करना है हमें कलर करना है क्रेयॉन से। कर लो मेरे साथ, आप भी कर लो, ये तो आपका फेवरेट है कलर करना, है ना। हाँ देखो मैंने यहाँ पे क्या किया है कलर किया है, क्या ना। हाँ तो आपका आज का हो गया बी, साउंड ऑफ लेटर्स बी। सबसे पहले ये हो गया, देन 6 नंबर के पेज पे आपके है साउंड ऑफ लेटर्स बी। ओके समझ में आया? ओके थैंक यू।